तो गाइस आज की वीडियो में हम यार R15M का स्टॉक एग्जॉस्ट और जो ड्यूल हॉर्न का साउंड है वो चेक करने वाले हैं। तो गाइस मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा और वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो गाइस अब बिना आपका समय गवाए वीडियो करते हैं जल्दी से शुरू। तो गाइस आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो गाइस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और यामाहा R15M की ऐसी और वीडियो के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बहुत जल्द मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। आपका दिन शुभ रहे।